चलो औरंगाबाद से निकल लेंगे। हाँ है ना? हाँ वहीं से चलिए फिर इससे तो यहाँ तो बहुत परेशानी लग रही है। अरे पानी अंदर को आ रहा है इसमें से। बाहर देखो कितना वो जा रहा है, गाड़ी के उससे पानी जा रहा है इतना। बहुत ज्यादा ही पानी नीचे से पानी